दोस्तों ये फ्लूडिक का स्टीयरिंग रैक है, नया डाला था फिर भी जल्दी ही नॉइज आने लगती है, क्या करें, कंपनी इतना हल्का माल डालती है। मेंडो का है और हुंडई का ओरिजिनल है। तो इसको अब हम ग्रीसिंग करेंगे और रेस्ट करेंगे। सबसे पहले हमने यहाँ पर लगा देना निशान, ताकि हमारा डंपर हमने निकाल लिया। ये सुजुकी का ओरिजिनल ग्रीस है, स्टीयरिंग के लिए आता है। इसको इसमें भर देंगे। दोस्तों जब हमने निशान लगाया तो उससे हल्का सा टाइट कर देना आता है इसको, ठीक है।